हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, किसी ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि रब आसमानों में कि ज़मीनों में? जलवे तेरी ज़ात के कू बकू हैं, जिधर देखता हूँ उधर तू ही तू है। अल्लाह ज़मीनों में कि आसमानों में? तो हुजूर फरमाने लगे, रब तो बंदा मोमिन के दिल में रहता है। अल्लाह तो मोमिन के दिल में है। मोमिन के दिल कितना बड़ा है वो दिल जिसमें रब है, रब की याद है, रब की मोहब्बत है। इसलिए हजरत उमर फरमाया करते थे, मैंने दिल की आंखों से अपने मालिक की ज़ियारत की है।